अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में। नमस्कार दोस्तों, इलेक्ट्रिक ज्ञान चैनल पर और एक नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे घर बैठकर भी एक सीलिंग फैन का टेस्टिंग एंड फुल कनेक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखते रहिए। इस वीडियो में आपको मैं पूरी जानकारी दे दूंगा इस फैन के बारे में। तो दोस्तों, चलिए वीडियो का हम शुरू कर दें। तो दोस्तों, ये हमारे सिंगल फेज सीलिंग फैन है। दोस्तों, इस सीलिंग फैन में हमको दो प्रकार के कॉइल देखने को मिलेंगे, एक है स्टार्टिंग कॉइल और एक रनिंग कॉइल। दोस्तों, ये जो हमारे तीन वायर है, एक वायर हमारे स्टार्टिंग कॉइल का वायर है, दूसरे रनिंग कॉइल का वायर है और इसमें एक कॉमन होता है जिसको हम डायरेक्ट न्यूट्रल से जोड़ेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम इस कॉइल का वायर कैसे फाइंड करेंगे। दोस्तों, कॉइल का वायर फाइंडिंग करने के लिए हमने यहाँ पर एक लैंप टेस्टिंग बनाया है। ये देखिए दोस्तों, आप इसे घर में भी बना सकते हैं। मैं बता देता हूँ कैसे बनाएंगे। दोस्तों, सबसे पहले ऐसा एक बड़ी वायर लेंगे जिसको हम एक पॉइंट इस होल्डर के साथ लगा दिया है और दूसरे पॉइंट को इस 2 पिन प्लग के साथ लगा दिया है। दोस्तों, बीच में हमने एक वायर को इस तरह से काट के रखा है और इसमें थोड़ा सा PVC हमने हटा दिया है जिसकी वजह से हमको टेस्ट करने में आसानी होगी। तो दोस्तों, इस तरह से आप एक वायर घर में बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस सीरीज लैंप के टेस्ट के थ्रू इसमें कॉइल, ये जो दो कॉइल की वायर है इसका हम फाइंड करेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको इसमें सप्लाई से जोड़ देता हूँ। दोस्तों, सप्लाई के जोड़ने के बाद दोनों वायर को अच्छी तरह से पकड़ में रखना है ताकि ये आपके हाथ में टच ना हो, नहीं तो आपको करंट लग सकता है। तो चलिए दोस्तों, टेस्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम ये जो येलो एंड ब्लैक का वायर टेस्ट करें। तो चलिए दोस्तों, मैं इसमें एक 100 वाट की बल्ब लगा देता हूँ। दोस्तों, हमने बल्ब लगा दिया है, अब हम टेस्ट करेंगे। सबसे पहले दोस्तों, हम इस येलो एंड ब्लैक वायर के अंदर टेस्ट करेंगे। दोस्तों, ये देखिए, ये जो हमारे जो बल्ब है बहुत थोड़ा ग्लो कर रहा है, बिल्कुल थोड़ा सा। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, थोड़ा सा ग्लो कर रहा है। मुझे नहीं मालूम कि ये कैमरा में आपको दिखाई देगा होगा नहीं, लेकिन ये थोड़ा सा ही ग्लो कर रहा है। अब हम इस येलो एंड रेड के साथ टच करेंगे। दोस्तों, ये देखिए, ये डीम ग्लो कर रहा है। ये देखिए दोस्तों, पहले से बहुत ज़्यादा डीम ग्लो कर रहा है। अब हम इस ब्लैक और रेड की वायर के अंदर टेस्ट करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये भी हमारा सेम ग्लो कर रहा है। ये देखिए दोस्तों, अब हम ब्लैक और रेड की टेस्ट करेंगे। तो ये थोड़ा सा ग्लो कर रहा है। अब हम इस ब्लैक एंड येलो के अंदर टेस्ट करेंगे। तो ये और भी थोड़ा कम ग्लो कर रहा है। ये देखिए दोस्तों, अब हम इस येलो एंड इसके अंदर टेस्ट करेंगे। तो ये ग्लो कर रहा है। दोस्तों, हमने यहाँ पर देखा कि ये जो ब्लैक एंड येलो का वायर है, इन दोनों में हमारे जो बल्ब है वो थोड़ा ही ग्लो कर रहा है, बिल्कुल थोड़ा सा। इसमें इस ब्लैक और रेड में हमको और ज़्यादा ग्लो कर रहा है, इस येलो एंड रेड में हमको सेम ग्लो कर रहा है। तो दोस्तों, हमने देखा कि ये जो येलो एंड ब्लैक कलर के वायर है इसमें बल्ब थोड़ा सा ग्लो करता है। तो ये पता चलता है कि ये जो ब्लैक एंड येलो का वायर है, ये हमारा एक स्टार्टिंग कॉइल का वायर है और एक रनिंग कॉइल का वायर है, और ये हमारा कॉमन वायर है। ये रेड कलर जो है ये हमारा कॉमन का वायर है। तो चलिए दोस्तों,
ये दोनों कॉइल के बारे में हम कैपेसिटर लगा देते हैं। दोस्तों ये रहा इसका फैन का कैपेसिटर जो 2.25 मेगा फैराड का होता है। तो दोस्तों मैं इसको लगा देता हूँ इस कैपेसिटर होल्डर में। दोस्तों ये हमारा जो 2 कॉइल के वायर है, तो मैं इसको ब्लैक से जोड़ देता हूँ। फिर इस येलो को येलो के साथ जोड़ देता हूँ। दोस्तों ये रहा जो है ये हमारा कॉमन वायर जिसको हम डायरेक्ट न्यूट्रल से जोड़ेंगे। तो दोस्तों जोड़ देते हैं अच्छी तरह से। अब हम टेस्ट करेंगे। दोस्तों टेस्ट करने के लिए हम फिर से तेज लैंप यूज़ करना होगा। ये देखिए दोस्तों तो दोस्तों हमने यहाँ पर कैपेसिटर को एक स्टार्टिंग वाइंडिंग के और एक ग्राउंडिंग वाइंडिंग के लगा दिया है। दोस्तों ये हमारा न्यूट्रल है जिसको हम कॉमन बोलते हैं। दोस्तों ये जो कॉमन है डायरेक्ट न्यूट्रल से लगेगा और जो फेज है बस इन दोनों के वायर में एक पॉइंट में लगेगा। जो इन दोनों के वायर है तो एक लगाने पर किसी एक में लगाने पर एक एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा और एक क्लॉकवाइज घूमेगा। तो दोस्तों पता करते हैं, चलिए पता करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम इस एक पॉइंट को कॉमन में लगाते हैं, फिर हम इस येलो पॉइंट का हम पहले चेक करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों ये जो हमारा है वो एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों। फिर हम इस रेड और ब्लैक से कनेक्ट करेंगे तो ये एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। देखिए दोस्तों को फिर से दिखा देता हूँ, रेड एंड ब्लैक। देखिए दोस्तों ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है और रेड एंड येलो ये हमारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। तो ये जो फैन है हमेशा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमता है। तो हमने देखा कि ये जो रेड एंड ये ब्लैक कलर का वायर है तो इसमें हम लगाने पर ये जो हमारे जो शाफ्ट है वो एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। तो इसको जब हम इस तरह से लगाएंगे तो ये हमारा फैन है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमने लगेगा। तो दोस्तों मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। जब हम ब्लैक में न्यूट्रल लगाएंगे, नहीं दोस्तों रेड में न्यूट्रल लगाएंगे और ब्लैक में फेज लगाएंगे तो दोस्तों ये हमारा जो एंटी क्लॉकवाइज घूम लगेगा। तो जब हम इसको फैन में लगा देंगे इस होल्डर की तरह तो ये हमारा फैन है वो क्लॉकवाइज घूमने लगेगा। तो दोस्तों हमने पता कर दिया है कि किस तरह से लगाएंगे। दोस्तों ये हमारा न्यूट्रल वायर है और ये इसका इस वाले पॉइंट पर हम फेज में लगाएंगे तो ताकि ये जो हमारा फैन है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमने लगेगा। तो दोस्तों अभी हम टेस्ट करते हैं। ये जो हमारा वाइंडिंग है वो बॉडी के साथ टच तो नहीं है। अब हम न्यूट्रल से टेस्ट करेंगे बॉडी के साथ। ये देखिए दोस्तों ये जो हमारे जो बॉडी है ग्लो नहीं कर रहा है। एक वायर ये देखिए दोस्तों ये भी नहीं ग्लो कर रहा है। येलो बॉडी के साथ टच करेंगे तो ये भी ग्लो नहीं कर रहा है। तो ये जो हमारा वाइंडिंग एंड न्यूट्रल है वो बॉडी के साथ टच नहीं है। तो दोस्तों हमने सिंपली पता कर दिया है कि ये हमारा न्यूट्रल के वायर है और ये हमारा फेज, यानी कि इस पर हम न्यूट्रल लेंगे और इस पर हमारा फेज लगाएंगे। तो दोस्तों मैं आपको एक डायग्राम दिखाता हूँ फैन का। दोस्तों इस प्रकार एक फैन की कनेक्शन की वाइंडिंग है। दोस्तों ये रहा हमारा स्टार्टिंग कॉइल और ये हमारा रनिंग कॉइल। ये रहा हमारा एक कैपेसिटर जिसमें ये रहा कैपेसिटर जो एक सीरीज में स्टार्टिंग कॉइल से कनेक्ट है और रनिंग कॉइल से कनेक्ट है। दोस्तों यहाँ पर हमारा फेज होगा, ये हमारा फेज और ये हमारा न्यूट्रल। तो ये फेज
डायरेक्ट जाएगा यहाँ पर इस कैपेसिटर के अंदर। इस कैपेसिटर की सीरीज में लगा ये स्टार्टिंग कॉइल, तो ये रहा, ये कुछ इस तरह का होगा। ये हमारा न्यूट्रल है, तो न्यूट्रल अंदर के साथ ये स्टार्टिंग कॉइल जाएगा। दोस्तों ये रहा इसका कनेक्शन डायग्राम। दोस्तों चलिए हम इनमें हमारा जो कॉइल है, जो वायर है मेन वायर, इसका हम कनेक्ट करके देखते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं इसमें न्यूट्रल लगा देता हूँ। इसमें हम देखेंगे कि हमारा जो कनेक्शन है वो ठीक है या नहीं। दूसरे को हम यानी कि फेज, इसको हम इस तरह से लगा देंगे। तो दोस्तों चलिए इसका हम टेस्ट करते हैं। इसको साइड में रखता हूँ। दोस्तों ये देखिए, ये हमारा ये जो फैन है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमता है। ये देखिए दोस्तों, मैं तो फिर से दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये अभी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है, तो ये हमारा जो कनेक्शन है वो सही है। दोस्तों चलिए इसको हम इस कनेक्टर में लगा देते हैं। दोस्तों इस टेक्निक की मदद से अगर आपका ये जो फैन है, फैन का कैपेसिटर वो खराब हो जाता है, तो आप इस सीरीज लैंप टेस्ट के मदद से आप एक नए कैपेसिटर को इस फैन में लगा सकते हैं। आपकी कोई मैकेनिक टेक्निक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और आपको इसको दुकान में लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सिंपली इसे घर में भी इसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए इसको हम इस कनेक्टर में लगा देते हैं। तो दोस्तों ये जो ब्लैक कलर का वायर है जिसका हम फेज में लगाएंगे, वो हम इस ऊपर में लगाएंगे। दोस्तों हमने फेज लगा दिया है, अब हम न्यूट्रल को इस नीचे वाले पॉइंट पर लगा देंगे। देन ये जो येलो का वायर है इसका हम इस बीच में लगा देंगे। ये निकल गया। दोस्तों इसको अच्छी तरह से टाइट में लगा देना ताकि ये निकले नहीं। दोस्तों अब हम इसमें फेज लगाएंगे, इसमें न्यूट्रल लगाएंगे। तो दोस्तों चलिए लगा देते हैं। ये वाले पॉइंट में लगा देता हूँ। दोस्तों सबसे पहले हम इसको पहले लगाएंगे। ये हर एक फैन में रहता है। दोस्तों सबसे पहले हम कुछ इस तरह से इसको लगाएंगे। दोस्तों ये जो
काटा हुआ पार्ट हमेशा नीचे की तरफ कुछ इस तरह का होता है। ये देखिए दोस्तों, ये कुछ इस तरह से रहता है, ये कुछ इस तरह से रहता है। तो दोस्तों ये हमेशा नीचे रहता है। इसको हम इस तरह से लगा देंगे और इसको इसके ऊपर के साथ लगा देंगे। दोस्तों फिर हम ये जो लोहे का पाइप है इसको हम इसके अंदर ये जो वायर है इसको इसमें यहाँ से बाहर निकालेंगे। तो चलिए दोस्तों, इसको हम यहाँ से बाहर नहीं निकालेंगे, इसको हमें इसके छोटे से होल के अंदर से बाहर निकालेंगे। इसको हम इससे अंदर से बाहर निकालेंगे। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों हमने इस लोहे के पाइप पर ये जो हमारा जो मेन वायर है हमने इसमें इसके अंदर निकाल दिया है। अब हम इसको एक फेज में लगाएंगे और एक न्यूट्रल में लगाएंगे। दोस्तों ये जो ब्लैक वायर है ये हमारा फेज है, तो मैं एक वायर इस कनेक्टर में लगा देता हूँ। दोस्तों हम दूसरे वायर को न्यूट्रल में लगा देंगे। ये जो रेड है या न्यूट्रल है वो नीचे से कनेक्टेड है, इसको हम नीचे से लगा देंगे। दोस्तों हमने लगा दिया है फेज और न्यूट्रल। अब हम इसको इस पे लगा देते हैं। दोस्तों हम कुछ इस तरह से इसको लगाएंगे। दोस्तों ये जो नीचे से छोटा सा होल है इसको हम इस तरह से नॉट देकर लगा देंगे। दोस्तों ये जो नट है ये जो फैन का बक्सा है वो इसके साथ मिलता है। दोस्तों ये कुछ इस तरह का नोट है। दोस्तों मैं इसे लगा देता हूँ। ये बार बार नीचे क्यों आ रही है, इसको मैं अच्छी तरह से टाइट कर देता हूँ। दोस्तों तो इस तरह से लगा देंगे इसको। दोस्तों इसको अच्छी तरह से टाइट करना है। दोस्तों हमने यहाँ पर ये जो स्क्रू है इसको लगा दिया है। फिर हम इसे नीचे इस तरह से नीचे करके जो छोटा सा इसमें स्क्रू है इसको हम लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों इस तरह का स्क्रू होगा, तो आप इसे इस तरह से नीचे आके इसको इससे टाइट कर देंगे। तो फिर आप क्या करेंगे, इस पर एक इस तरह के एक होगा होल्डर जिसका हम डायरेक्ट जो सीलिंग फैन का जो छत पे स्टार्ट होता है आप इसे कुछ इस तरह से लगा सकते हैं। यहाँ पर भी एक स्क्रू है। आप कुछ इस तरह से इसको लगाकर
अच्छी तरह से टाइट कर दीजिएगा। और इस ये जो फैन है चलने के लिए बिल्कुल तैयार है। इस होल्डर से आपकी जो छत की जो ये सीलिंग फैन का होल्डर है, इससे आप इस तरह से इसको टांग के रख सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा इसका कनेक्शन वीडियो और इसका टेस्टिंग, कैसे कि आप घर बैठकर भी इसे एक फैन को लगा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हम नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें। दोस्तों अगर आपने अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो एंड इसके साथ जो घंटे आएगा नहीं इसको भी दबा दो। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो को, तब तक के लिए जय हिंद।